हेलो फ्रेंड्स, आज आपको डेयरी फार्म के बारे में बताएंगे कि डेयरी फार्म का काम कैसे होता है। ये देखिए, पहले हम डेयरी फार्म बनाएंगे। हमारी क्रेन देखिए निकल चुकी है हमारे खेत में डेयरी फार्म बनाने के लिए। ये देखिए, ये हिटैची मशीन है जिससे हम पहले पूरा फाउंडेशन खोदेंगे और इसने काम स्टार्ट कर दिया। देखिए कितना बढ़िया काम कर रही है। और ये अभी दूसरी साइड खोद रही है। ऐसे इसने पूरा खोद के इसको लेवल कर देंगे, फिर दूसरा काम स्टार्ट करेंगे। आप देखते रहिए। और इस प्रकार खोदने का काम पूरा हो चुका है। अब जेसीबी मशीन से इसमें से मिट्टी निकालेंगे ताकि इसके फाउंडेशन मजबूत कर सके डेयरी फार्म के। ये देखिए, पूरी मिट्टी ये निकाल रही है और ट्रक में लोड कर रही है और बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। आप भी ऐसे कर सकते हैं डेयरी फार्म बनाना हो तो। अभी आधे से ज़्यादा काम पूरा हो चुका है और कंप्लीट हो गया हमारा खोदने का काम, और ट्रक ये मिट्टी लेके चला जाएगा। अब ये मिक्सचर प्लांट ला के सीमेंट की फाउंडेशन भरेंगे। ये देखिए क्या बढ़िया काम कर रही है। और इसने फाउंडेशन सीमेंट का भर दिया है, नीचे का बेसमेंट। अब इसके ऊपर की बिल्डिंग, ये देखिए हमने पूरा इसकी साइड की दीवारें बनानी चालू कर दी। ये सारा बन के तैयार हो रहा है हमारा। ये हमारा डेयरी फार्म तैयार हो चुका है। अब इसमें हम दूध का काम करेंगे कि दूध का काम, ये ट्रैक हमारी मशीन हमारे पार्किंग में चली गई है। अब डेयरी फार्म के लिए हमको ट्रैक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। हम ट्रैक्टर को असेंबल करेंगे पहले। देखिए, ये नीचे की हमने चेचिस लगा दी, एक्सल लगा दिए, ये पीछे का एक्सल लगा दिया और टायर लगा दिए। आगे के पीछे का टायर लगा दिया और ये साइड का टायर लगा दिया और आगे का साइड का टायर लगा दिया। और अब बड़े टायर लगा रहे हैं क्योंकि डेयरी फार्मों में बड़ा ट्रैक्टर चाहिए होता है, तो बड़े टायर लगा रहे हैं। और देखिए, इसी प्रकार हमारा ये ट्रैक्टर तैयार हो रहा है। ये आगे का इंजन लगा दिया, इसकी सो लगा दी हमने, और पीछे का टायर कवर और सीट बेसमेंट बना दिया, स्टीयरिंग लगा दिया और ये सीट लगा दी। अब ऊपर की छत लगाएंगे। ये देखिए, ऊपर का फ्रेम लगा दिया है। अब साइलेंसर लगा दिया। ये सीट पे ड्राइवर को बिठाने के लिए उसकी सीट। अब छत लगा दी है हमने और लाइट लगा दी है ऊपर, और साइड के टायर का कवर लगा दिया है, और इधर के साइड का कवर लगा दिया है हमने, और साइड से सीढ़ी लगा दी जिससे चढ़ के हम बैठेंगे। ये पीछे विंच लगा दी हमने, हुक, जिससे ट्रॉली जॉइंट करते हैं। और अब आगे की लाइटें लगाएंगे। ये फ्रंट की लाइटें लग रही हैं और साइड कवर लगा दिए गए हैं। और ये आगे का जो विंच, जिससे हम खेत के में से पूरा भूसा लोड करने का है, वो तैयार करवा रहे हैं। ये ट्रैक्टर आगे की विंच लगा दी है और आगे अभी जिससे लोड करेंगे वो सिस्टम फिट करवाएंगे। ये देखिए कितना बढ़िया काम हो रहा है। और इसी तरीके से हमारा ट्रैक्टर अभी तैयार हो जाएगा और ये अपने काम पे लग जाएगा। ये इसी प्रकार तैयार होकर ट्रैक्टर हमारा खेत के लिए रवाना हो चुका है। और देखिए कितना बढ़िया है हमारे खेतों का नज़ारा। ये देखिए, हमारे खेत पे जो भूसे के ढेर पड़े हैं, इसको हम ट्रैक्टर की ट्रॉली पे लोड करेंगे, जो ट्रैक्टर हमने पहले बनाया था। ये देखिए, ये भूसा अभी इसमें लेके उठा के ट्रॉली के ऊपर लोड कर देंगे। देखिए कितना बढ़िया काम कर रहा है ये। अरे बाप रे, ये ट्रैक्टर तो बिना ड्राइवर के चल रहा है, लगता है ऑटोमेटिक है। ऐसे भी आजकल के ट्रैक्टर आ चुके हैं जो ऑटोमेटिक काम करते हैं। ये देखिए, ट्रॉली के ऊपर लोड कर रहा है।
ये भूसा हम गाय भैंसों को खिलाते हैं, जिससे फिर गाय भैंस हमको अच्छा दूध देती है। ये हम हमारे फार्म हाउस पे लेके जाएंगे। और देखिए जो हमारी गाय रखी हुई है ये हमारे डेयरी फार्म पे आ चुकी है। ये ऑटोमेटिक मशीन है, ये इसके थन में लग जाएगी और इसका दूध निकालेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया है। और ये दूध हमारे यहाँ स्टोर हो रहा है। ऐसे करके अब दूसरी गायें आएंगी। हमने कम से कम 4 गाय रखी हुई है। अब देखिए दूध स्टोर हो रहा है हमारे इसके अंदर, और ये बता रहा है कि हमारे पास कितना लीटर दूध इकट्ठा हो चुका है। अब ये दूसरी गाय आएगी। ये गाय का हो गया है, अब दूसरी चालू हो जाएगी आनी। अभी ये स्टार्ट हो गई है दूसरी गाय का दूध। अब ये इसका दूध पूरा हो चुका है, अब ये जाएगी। अब दूसरी गाय आएगी। ये देखिए ये हमारा डेयरी फार्म है, सैनी डेयरी फार्म, न्यूजीलैंड में। और ये देखिए ये ऑटोमेटिक मशीन है जो उसका दूध निकालेगी गाय का। देखिए कितना बढ़िया काम हो रहा है, साफ़ सुथरा काम है। और ये काम हमारा लगभग पूरा हो चुका है। अब हम दूसरा काम करेंगे। अब वो जो दूध हमने हमारे प्लांट पे इकट्ठा किया है उसको हम एक दूध के टैंकर में डाल के उसको मिल्क प्लांट पे लेके जाएंगे। ये देखिए हम उसका टैंकर बना रहे हैं। पहले टायर ले लिए हमने, ये चारों टायर अभी हो गए। ये देखिए कितना बढ़िया। अब इसके ऊपर हम इसके कवर लगा देंगे ताकि टैंकर के ऊपर मिट्टी नहीं गिर सके। टायर के कवर लगा दिए, कितना बढ़िया काम हो रहा है। ये आगे के टायर में कवर लगा दिया। अब इसकी चेचिस बना दी हमने। अब चेचिस में हम दूध का टैंकर लगा दिया है। अब ये टैंकर के कुछ फाउंडेशन वगैरह लगाएंगे जिससे ये टैंकर हमारा हिले नहीं। और बढ़िया बहुत बढ़िया काम है। ये साइड कवर लगा दिया हमने, ये सीढ़ी लगा दी ताकि हम देख सकें कि हमारे टैंकर में दूध कितना इकट्ठा हो चुका है। ये टैंकर में हम हमारा दूध, अब ये देखिए ये हमारा ड्राइवर आ चुका है। ये ट्रैक्टर लेके आएगा जो दूध के टैंकर को ट्रैक्टर से ज्वाइन करके इसको मिल्क प्लांट पे छोड़ के आएगा, जिससे हमारी आमदन होती है। और ये देखिए ट्रैक्टर ने ज्वाइंट कर लिया है और ये लेके चल पड़ा है मिल्क प्लांट पे और जा रहा है ये अभी। बहुत बढ़िया। ये हमारा फार्म हाउस है, आपको दिख रहा है। ये मिल्क प्लांट में हम पहुंच चुके हैं। ये मिल्क प्लांट वाला बंदा ऑपरेटर आ चुका है जो दूध, अरे भाई फटाफट करो यार, हम लेट हो रहे हैं। लेके आओ भाई ट्रैक्टर, आगे लेके आओ। हाँ देखिए हमारा ड्राइवर ट्रैक्टर लेके आ गया है मिल्क प्लांट पे। अभी ऑपरेटर इससे पाइप लगा के अपने चिलर प्लांट के अंदर इसको दूध को खाली कर लेगा और फिर ये आगे दूध सप्लाई पूरे गाँवों में, शहरों में, सब जगह सप्लाई होगा। और ये हमारा ड्राइवर देख रहा है। ये देखिए खाली हो रहा है पूरा हमारा, और ये टैंकर हमारा खाली हो चुका है। और देखिए ये पाइप खोल रहा है अभी। ठीक है भाई, हमारा खाली हो चुका है। आप लेके जाइए टैंकर। और ये चल पड़ा है मिल्क प्लांट से। अब ये फार्म हाउस पे जाएगा अपने। और ये हमारा फार्म हाउस है, देख लीजिए। ये ट्रैक्टर यहाँ आ चुका है। अब कल दोबारा हम ऐसे ही ये प्रोसीजर करेंगे। ये दूध मिल्क प्लांट में जाने के बाद पैकिंग हो के पूरे गांव, शहरों में सब जगह सप्लाई होता है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़।